अस्सलाम वालेकुम, अली गुराया फिशर से मैं हूं डॉक्टर अली। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो होम्योपैथिक मेडिसन है वो है PTK 51। ये मेडिसन हर किस्मी दमा, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, छींकें उसके लिए इंतहाई मुफीद है। जिन लोगों को खांसी का दौरा शदीद हो जाए, हर मरतबा सांस लेने से खांसी का दौरा बढ़ जाए, उसके लिए इंतहाई मुफीद है। जिन लोगों का तनफ़ुस का अमल जो होता है उसमें दुश्वारी आ जाए, सांस लेने में तंगी हो, उसके लिए इंतहाई मुफीद है। मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप हर किस्मी दमे के लिए PTK 51 को इस्तेमाल करें, आपको इंतहाई शानदार रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने